रेलवे स्टेशन पर एक ट्रेन कई दिनों से खड़ी हुई थी। एक बड़ा तोता इस पर अपना घोंसला बनाता है, फिर उसी घोंसले में अंडे देता है, और कुछ दिनों बाद उन अंडों से नन्हे बच्चे निकल आते हैं। तोता बितखोश्त है। एक दिन तोता दाना चुगने गया, इतने में अचानक ट्रेन चल पड़ी और काफी दूर निकल गई। जब तोता वापस आया तो देखा कि ट्रेन वहां नहीं थी। तोता अपने बच्चों को हर तरफ ढूंढने लगा, मगर ट्रेन जा चुकी थी। तोता अदा सूर इधर इख्तरजाबी गा थोड़ी देर बाद वही ट्रेन वापस उसी स्टेशन पर आ गई। तोता बहुत खुश हुआ और फिर इसने फैसला किया कि अब वो अपना घोंसला दरख्त पर ही बनाए। फिर तोता रोने लगा है, क्योंकि अपने लायक और सब्सक्राइब न तौरलिज